अब आप लोग के कुछ सामान लाए क्योंकि बलूचिस्तान हम नहीं जा पा रहे हैं। बलूचिस्तान में रास्ते वस्ते बंद है, तो वो गाड़ी कैंप है और एक ट्रक अभी आ जाएगा कैंप का, और वो ले ले। एक राशन का है, बड़ा ट्रक है, और साथ में लाया हूँ कुछ इसमें पानी है, जूस है, ये हम दुआ है सारा। ये आपने जाओ दुआना है, ये गाड़ियाँ खड़े होना था। ये आपको बताया कि इसमें क्या क्या है। इसमें राशन है, एक गाड़ी पूरी राशन से भरी हुई है। एक ट्रक जो है, एक ट्रक में पानी है, जूस है, दूध है। एक ट्रक के अंदर खैमे हैं, मैंने नए खैमे लिए हैं सारे, और एक के अंदर गाड़ी है। और हमें गुजारिश ये है कि वो हम बलूचिस्तान नहीं ले जा पा रहे हैं, ठीक है, रास्ते बंद है, तो ये उधर